नमस्कार, कैसे हैं आप। मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं डॉक्टर एजुकेशन। बहुत सवाल आते हैं हमें घुटने के बारे में, घुटने में दर्द है, घुटने से आवाज़ आती है, क्रैक क्रैक टक टक, ये वो। अगर आपके घुटने से आवाज़ आती है और दर्द नहीं होता तो ये बहुत कॉमन है, ये नॉर्मल है, इससे चिंता की कोई ज़रूरत नहीं, इसमें इलाज की कोई ज़रूरत नहीं है। ये होता है वहाँ पर क्योंकि जब आप किसी भी जॉइंट को स्ट्रेच करते हैं तो वहाँ पर नेगेटिव प्रेशर से जगह क्रिएट होती है जहाँ पर एयर बबल आता है आपके यहाँ से, जिसमें बेसिकली कार्बन डाइऑक्साइड या नाइट्रोजन गैस का एक एयर बबल आता है जिसको कैविटेशन कहते हैं। ये एयर बबल जैसे ही निकलता है तो टक से आवाज़ आती है। यही सेम आवाज़ जब आप हाथ की उंगलियां ऐसे फोड़ते हैं तो भी आती है। तो ये कॉमन है, ये नॉर्मल है, ये हर एक जॉइंट में हो सकता है। ये होता है उसके ऊपर एक बरसा की वजह से। इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाया है हमने हमारे नए चैनल में फिटनेस एंड न्यूट्रिशन, उसमें जाके देखिए। और अगर आपको दर्द होता है साथ में आवाज़ आती है तो ये आर्थराइटिस हो सकता है, ये कोई भी डीजेनरेटिव बोन डिजीज़ हो सकती है जिसमें आपकी बोन या उसके ऊपर का कार्टिलेज घस रहा है और वो घस के उसका शेप चेंज होके वो एक दूसरे से रगड़ रहा है। या फिर आपको किसी अंदरी बोनी टिश्यूज़ में बोन के ऊपर कार्टिलेज जॉइंट के अंदर कोई इंजरी हुई है, इंजरी की वजह से जब कट कट आवाज़ आएगी तो पेन होगा। तो पेन हो रहा है और आवाज़ आ रही है तो ऑर्थोपेडिशियन को दिखाइए, फिजियोथेरेपिस्ट को दिखाइए, एमआरआई या एक्सरे कराइए। पेन नहीं हो रहा है तो चिंता मत करिए, ठीक है। सो यही बताना था शॉर्ट में। और थर्ड रीज़न होता है कभी कभी एबनॉर्मल टेंडन जो होता है, जो मसल को बोन से जोड़ता है, वो टेंडन कभी कभी हड्डी के ऊपर से ऐसे ऐसे रगड़ता है। कभी कभी एबनॉर्मल हड्डी थोड़ी बढ़ जाती है तो टेंडन स्लिप हो रहा है, स्नैप हो रहा है कहीं से, तो टेंडन की वजह से भी पेन हो सकता, आवाज़ आ सकती है। वो भी एक तरीके से पेनलेस होगा। सो पेन नहीं है तो चिंता नहीं करनी है। दैट्स द आइडिया। थैंक यू सो मच। गुड डे।